क्या आपको कॉफ ऑन एंड ऑफ रहता है और होता है तो वो जाता ही नहीं है? वीजिंग कॉफ और पेनफुल बाउट्स ऑफ कॉफ। अब क्या है, कॉफ एस्मा या लंग डिजीज जैसे कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर इतने कॉमन हैं कि आप एक ना एक बंदे को तो जानते हो जिनको एस्मा या कॉफ हो रहा हो। चलिए आइए, आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगी जो आपको अवॉइड करनी चाहिए डाइट में, और एक चीज़ जो आपको ऐड करनी चाहिए। पहला, आपको क्या चीज़ अवॉइड करनी चाहिए? एक्सट्रीमिटीज ऑफ फूड टेम्परेचर, ना कि ज़्यादा गर्म ना कि ज़्यादा ठंडा खाना आपको खाना चाहिए। जैसे कि फ्रिज में रखा हुआ दही, अगर आपको दही खाना है तो आप रूम टेम्परेचर दही खाइए, या टू हॉट कॉफ़ी और टी। अब दूसरी चीज़ जो आपको ऐड करनी चाहिए वो है ओमेगा 3 रिच फूड आइटम्स, जैसे कि फ्लैक्स सीड्स या फिश। रीड द कैप्शन टू नो मोर।